फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब माय चैनल घरेलू नुस्खे। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे बुखार से छुटकारा किस प्रकार पाएं। अक्सर कई बार ऐसा होता है हमारे छोटे बच्चों को या बड़े व्यक्तियों को बुखार हो जाता है तो हमारे पास कोई चारा नहीं होता कि हम क्या करें, तो हम सीधा डॉक्टर के पास जाते हैं। तो आज हम ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसके ज़रिए आप सामान्य बुखार से अपने घर बैठे ही आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। इस नुस्खे को आपने कैसे और किस प्रकार इस्तेमाल करना है, ये सब हम आपको अपनी इस वीडियो के जरिए यहाँ बताने जा रहे हैं। हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से देखें ताकि आपको सब अच्छे से समझ आ जाए कि आपने इस नुस्खे को कैसे और किस प्रकार इस्तेमाल में लाना है। यह नुस्खा बताने से पहले मैं दर्शकों से ये कहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही ज्ञानवर्धक नुस्खों की जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे इस नुस्खे को आपने कैसे तैयार करना है और इसका कैसे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आपने इस नुस्खे के लिए लेने हैं लौंग। लौंग जो आपने लेना है बिल्कुल पूरा लेना है, फूल वाला, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। इस प्रकार आपने एक ही लौंग लेना है। अब इस लौंग को आप अच्छे से बारीक पीस लेंगे। बारीक पीसने के बाद आप इसको एक गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करेंगे। पहले आप मुँह में अपना लौंग डाल लेंगे पिसा हुआ, तो ऊपर से गुनगुना पानी पिएंगे। गुनगुना पानी जो आपने पीना है, एक गिलास पूरा गुनगुना पानी पीना है आपने, वो भी घूट घूट करके यानी कि सिप सिप करके आपने एक गिलास गर्म पानी का सेवन करना है। ये आपने दिन में 2 बार करना है, सुबह के समय और रात्रि के समय। तो इसी एक दिन के अंदर ही आपका जो सामान्य बुखार है वो उतर जाएगा और इसका आपने इस्तेमाल 3 से 4 दिन तक लगातार करना है। बुखार तो आपका एक दिन में ही ठीक हो जाएगा, परंतु आपने इसका सेवन 4 दिन लगातार करना है। ठीक है दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी सब आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आप कुछ पूछना चाह रहे हैं तो पूछ सकते हैं, हम आपकी सेवा में हाजिर हैं। तो मैं दर्शकों से ये कहूँगा, अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले समय में आपको ऐसे ही ज्ञानवर्धक नुस्खों की जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा मिलती रहे। तो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।